तो हेलो गाइस, जैसे कि आप देख सकते हैं ये HF डिलक्स गाड़ी है BS6। इसका सेल्फ सर्विस करेंगे। गाड़ी देख लो। ये हमारे मैकेनिक साहब है, 10 साल प्लस का एक्सपीरियंस है गाड़ी सही करने में। 5 साल हीरो कंपनी में काम किया हुआ है इन्होंने। 5 साल बजाज की कंपनी में काम करके आए हैं। तो आज हम आपको बताएंगे कि सेल्फ कैसे खोले इस गाड़ी का। 3 बोल्ट खोलेंगे 1 नंबर के, मुँह बोलो। 3 बोल्ट खोलेंगे 8 नंबर के, 8 नंबर। तो गाइस ये 8 की टी है। 8 mm। ये बाहर आवाज़ बहुत आ रही है, इसके लिए मैं माफ़ी चाहूँगा। जैसे कि आप देख सकते हैं पहला बोल्ट खुल गया है, दूसरा बोल्ट खोल रहे हैं, ये दूसरा भी खुल गया और ये तीसरा। तो ऐसे करके हमने तीनों बोल्ट खोल लिए हैं। आप भी खोल सकते हैं 8 की टी से। टोटल मिला के 5 बोल्ट है इसके, सब 8 की टी से खुलेंगे। तो ये गाइस जैसे 5 बोल्ट खोल के हमारा ये सेल्फ खुल गया है। ये इसके अंदर की मैग्नेट, जैसे कि आप देख सकते हैं BS6 गाड़ी है ये। सेल्फ कार्बन बूस्ट, ये इसके अंदर के कार्बन बूज है। इसको बाहर से ही लगा सकते हैं। ये स्प्रिंग, जैसे कि आप देख सकते हैं इसका सेल्फ काम नहीं कर रहा है। ये गाड़ी है HF डिलक्स। कार्बन बूस्ट खत्म हो चुके हैं ये दोनों। कार्बन बूज इसके बिल्कुल ख़त्म हो चुके हैं। ये देखिए आप, ये देखो, ये देखो, ये देखो। इसी कारणवश ये गाड़ी नहीं चल रही है सेल्फ से। क्लच प्लेट का अब इनको सफाई करके वॉश करके इनको वॉश करके बढ़िया फिर फिटिंग करेंगे। ये स्प्रिंग है गाइस इसके अंदर की। अब इसको जो भी मैकेनिक भाई देख रहे हैं, ये स्प्रिंग इसके अंदर फिट होती है। इसके अंदर यहाँ से खोलेंगे, ये स्क्रू है। अब ये स्क्रू इसका खुलेगा, फिर इसको बाहर निकालेंगे और फिर इसके अंदर के सेल्फ बूस्ट डालेंगे। आप वीडियो में बने रहिए जिससे कि आपको पूरी नॉलेज मिले। आधे अधूरा वीडियो ना देखें, जिससे सेल्फ ख़राब भी हो सकता है। ये देखिए गाइस कितना गंदा हो रहा है, मिट्टी टिपक रही है। ये देखो, इसको बढ़िया वॉश कर देंगे। और ये सेल्फ में से आवाज़ आती है खू खू की। उसका एक कारण ये भी होता है कि इसके अंदर मिट्टी जम जाती है। उसको अगर आप साफ़ कर लें, अच्छे से वॉश कर लें और फिर अगर गाड़ी में लगाए तो आपके वो खू खू की आवाज़ बंद हो सकती है। ये जैसे हमने अभी इसको साफ़ किया है और इसको अभी वॉशिंग करेंगे। गाड़ी BS6 है HF डिलक्स। ये बैकग्राउंड की आवाज़ के लिए मैं माफ़ी चाहता हूँ। एक कार्बन बूज तो हमने निकाल दिया है यहाँ पे स्क्रू खोल के, और दूसरा कार्बन बूज ऐसे नहीं निकलेगा। दूसरा कार्बन बूज के लिए, दूसरे स्क्रू के लिए, दूसरा कार्बन खोलने के लिए ये वाला स्क्रू खोलना पड़ेगा। ये स्क्रू खोलना पड़ेगा। ये स्क्रू खोल के यहाँ से पत्ती से उधर घुमा के निकालना पड़ेगा। इसका एक स्क्रू तो एक तो सिंपल खुल जाएगा, दूसरे को यहाँ से खोलना पड़ेगा इस जगह से। जैसे आप देख सकते हैं, तो जैसे कि गाइस आप देख सकते हैं कि हमने ये देखो इसको पेट्रोल से साफ़ कर दिया है, इसको भी पेट्रोल से साफ़ कर दिया है। अब हम लगाएंगे कार्बन बूस्ट। ये बोल्ट अंदर फिट कर दिया है। आपको भी एक बोल्ट ऐसे ही यहाँ पे लगाना है। ये आपको दिख नहीं रहा होगा, जूम कर दूं मैं। ये बोल्ट, हाँ, इसको भी आप पेचकस से ऐसे कस लीजिए। दोनों कार्बन
हमने आप सब लोग पूछेंगे कि आपने ये कैसे लगाया, तो मैं बता दूं इसको कि हमने तो इसको डायरेक्ट यहाँ से ज्वाइन कर दिया, इस वाले को इसको यहाँ पे डायरेक्ट ज्वाइन कर दिया। आप इसकी ये देखो, जैसे कि ये पत्ती है कि नहीं, इधर से खोल के मैं एक बार आपको बता देता हूँ। ये देखो इधर एक पत्ती लग रही है, ये बोल्ट है ये वाला, इसको खोल के भी आप लगा सकते हो, पर हमने तो डायरेक्ट ही उसको ज्वाइन कर दिया क्योंकि वहाँ से वो सही था। क्योंकि स्क्रू जाम का खुल नहीं रहा था। स्क्रू जाम था इसलिए खुल नहीं रहा था वो, तो हमने डायरेक्ट लगा दिया इसको। आप भी डायरेक्ट लगा सकते हो, कोई दिक्कत नहीं आएगी। यहाँ पे स्प्रिंग लगाएंगे। तो जैसे कि गाइस आप देख सकते हैं, ये ऊपर इसके अंदर स्प्रिंग होती है, उसको फिट करके डायरेक्ट लगा देने का। और अब हम लगाएंगे दूसरा, इसको ऐसे पकड़ के किसी से भी आपके पास जो सुविधा हो उससे पकड़ सकते हो। अब इधर ये देखो, ये जैसे स्प्रिंग बैठा रहे वैसे ही आपको भी करना है। स्प्रिंग बैठा के, ये दिख नहीं रहा होगा कैमरे में, ये अब दिखा, ये स्प्रिंग होती है, इसको ऐसे करके फिट कर देने का। बैकग्राउंड आवाज़ के लिए मैं माफ़ी चाहता हूँ दोबारा। तो नहीं है, ये थोड़ा सा दो जनों की जरूरत पड़ती है, दो जनों की ज़रूरत पड़ती है इसमें। तो गाइस जैसा कि आप सब देख सकते हैं, एक हाथ से मैंने पकड़ा है, एक हाथ से मिस्त्री जी ने पकड़ रखा है। अब इसको ऐसे आप फिट कर दीजिए। ये मेरा हाथ बीच में आ रहा है, इधर थोड़ा सा, ये देखिए, ये ऐसे फिट कर दीजिए। इसको देखकर आप घर पे सेल्फ की सर्विस कर सकते हैं। और कार्बन बूस्ट के बारे में मैंने बताया नहीं, आप कहीं से भी ला सकते हैं, ऑटो पार्ट्स की दुकान से ऑनलाइन ले सकते हैं, जैसा कि आपको सही लगे। तो गाइस जैसे कि आप देख सकते हैं, इसको हमने लगा दिया है। यहाँ पे थोड़ा सा ग्रीस लगा दें। और अगर आपके पास थोड़ा सा कहीं भी ग्रीस हो तो इस पॉइंट पे लगाना ज़रूरी है। इसको ऐसे फिट कर दें। इसको ऐसे लगा दें, ये बस ऐसे एकदम से फिक्स हो जाना चाहिए। ऐसे करके बोल्ट हैं, पांचों बोल्ट आपने जैसे खोले थे उस तरह से ही लगा दे, इधर उधर ना लगाएं। जैसे कि गाइस आप देख सकते हैं, इसका हमने लगा दिया है। अब इसको खाली चेकिंग करना बाकी है कि ये सही चल रहा है कि नहीं चल रहा है। इसके लिए मैं स्टार्ट करता हूँ इसको। चाबी नहीं है, चाबी लेके आता हूँ, चाबी ले लेते हैं। लाइट आ चुकी है, पंप चल गया है। पंप की जैसे आवाज़ आपको नहीं आई होगी, पंप चालू हो गया है। अब हम सेल्फ लेके देखते हैं। जैसे कि ये चालू है, एक बार और बंद करके चालू करके बता देता हूँ मैं आपको। ये देख सकते हैं आप, एकदम गाड़ी रेडी है, चल गई है। इसी तरह से आप सही करके चालू कर दीजिए। यहाँ पे खाली खाली दिख रहा होगा, इसमें ये बॉक्स आएगा, इस बॉक्स को आप लगा दीजिएगा। गाड़ी कंप्लीट कर दी है। इसी तरह के वीडियो के लिए हमें सब्सक्राइब करें, और इसी तरह के आपको अगर BS6 गाड़ियों के काम के और वायरिंग के वीडियो चाहिए तो हमें सब्सक्राइब करके कमेंट जरूर करें, जिससे कि हम वीडियो बना सकें। और आपकी क्या मांग है, कौन सी गाड़ी की क्या मांग है, उसका कमेंट करें, जिससे कि हम उसका वीडियो बना सकें। इसकी टंकी का, इसके सेंसर का, इसके हॉर्न का, इसके वायरिंग का, इसके लाइट का और बेरिंग का, जैसा आपको वीडियो चाहिए कमेंट करें, जिससे कि हम बना सकें। थैंक यू फॉर वॉचिंग। देखने के लिए धन्यवाद। गाड़ी एकदम ओके है। मिलते हैं किसी और ब्लॉग में।